खांसी जुकाम बार बार हो रहा है तो सिर्फ 2 चीजें आपको सर्दी से बचा सकती। सर्द हवा लगते ही नाक बहना, गला बैठना और सिर भारी लगने लगता है, तो ये तो उसका जरूर अपनाइए। आधा चम्मच हल्दी, 1 चम्मच शहद, दोनों को मिलाकर रात को सोने से पहले चाट लें और ऊपर से गुनगुना पानी पिएं। लगातार इसका सेवन 3 दिन करें और फायदा आपको खुद ही दिखेगा। ये कफ पिघलाता है, गले की सूजन कम करता है और इम्यूनिटी मजबूत करता है। लेकिन क्या आपको पता है, हल्दी शहद का ये मिश्रण एंटीबायोटिक से भी ज्यादा असर माना जाता है। वीडियो सेव कर लो, अगली सर्दी में काम आएगा। धन्यवाद।